अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है मोहम्मद हाशिम और आप देख रहे हैं MHF बर्ड्स। दोस्तों, जैसा कि मैंने मेरी पिछली वीडियो के अंदर ग्रीन फूड यानी सब्जियों के बारे में बताया था, तो गुज़िश्ता से पैवस्ता आज की इस वीडियो के अंदर मैं सॉफ्ट फूड यानी दालों और उनके इस्तेमाल के बारे में बताऊंगा कि ये सॉफ्ट फूड कैसे आपके बर्ड्स के लिए फ़ायदेमंद साबित होता है। जैसा कि इंसान भी अपने खाने के अंदर दालों का इस्तेमाल करते हैं जो कि प्रोटीन और विटामिन से भरपूर होती हैं, इसी तरह ये परिंदों के लिए भी फ़ायदेमंद साबित होती हैं। तो सॉफ्ट फूड बनाने के लिए आपको जिन दालों की यानी जिन अशिया की ज़रूरत है उनको आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इन तमाम दालों को अच्छी तरह साफ़ करके एक दफ़ा धूप में अच्छी तरह सुखा लें। उसके बाद किसी एयर टाइट जार के अंदर रखें ताकि कीड़ा वगैरह ना लग सके, और जब ज़रूरत हो तो 24 घंटे पहले इनको भिगो दें। दालों को भिगोते वक्त इनके अंदर एक ढक्कन सिरका सेब ज़रूर डालें ताकि ज़्यादा वक्त पानी में रहने की वजह से इनमें बदबू पैदा ना हो और वो फ्रेश रहें। जब सॉफ्ट फूड अच्छी तरह नरम हो जाए तो उसे ग्राइंड करके 1 से 2 चम्मच फी पेयर इस्तेमाल करवाएं। यह सॉफ्ट फूड और भी फ़ायदेमंद हो सकता है अगर आप इसके ऊपर एग शेल, ऑयस्टर शेल और कटल फिश बोन्स यानी अंडों के छिलके, सिपियाँ और समुद्री झाग, इन तीनों को मुनासिब मिकदार में पीस कर अपने बर्ड्स की तादाद के लिहाज से इसके ऊपर डालें, और साथ ही साथ गार्लिक पाउडर या फिर लहसुन को बारीक करके सॉफ्ट फूड में मिक्स कर दें, क्योंकि लहसुन एक कुदरती तौर पर एंटीबायोटिक है, लिहाजा ये जरासीम को मारने का काम करता है। आपका ये सॉफ्ट फूड कैल्शियम, विटामिन और कुदरती तौर पर एंटीबायोटिक से भरपूर है। हफ्ते में 1 या 2 बार सॉफ्ट फूड ज़रूर इस्तेमाल करवाएं और अपने बर्ड्स की सेहत को बरकरार रखने के लिए शेड की प्रॉपर सफाई करते रहें। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।